आज मैं लेके आया हूँ 3 कमाल के स्टूडेंट गैजेट, जिसमें नंबर 1 है ये चीज जिसे देखते ही खाने का मन हो जाता है और इसे दबाते ही इसमें से तो चूहा बाहर आता है। और दोस्तों नेक्स्ट है ये क्रीम बिस्किट जैसी चॉकलेट, जिसमें से तो बहुत ही चॉकलेटी खुशबू आती है। पर दोस्तों मैं इसे खा नहीं सकता क्योंकि ये एक नोटबुक है। और दोस्तों लास्ट है ये कार वाले पेन, जो कि टेबल पे तो बहुत तेज भागते हैं, पर यार इसके दोनों टायर की वजह से लिखने में ज्यादा मजा नहीं आ रहा। तो ऐसे ही